हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आशा करता हूँ गाइस आप सभी ठीक होंगे। आज एचपीएसएससी हमीरपुर ने नोटिफिकेशन जारी की है रिगार्डिंग डाटा एंट्री ऑपरेटर पोस्टल कोड 868 के रिगार्डिंग गाइस। इसमें जो टोटल वैकेंसीज थी गाइस, इसमें टोटल वैकेंसी थी एक पोस्ट थी इसमें जनरल अनरिजर्व्ड की। इसका जो इसका स्क्रीनिंग टेस्ट हुआ था उसके जो रिजल्ट आया हुआ है और ये जो पोस्ट फिल होनी है, ये फिल होनी है द मेंबर सेक्रेटरी HP काउंसिल फॉर साइंस टेक्नोलॉजी एंड इन्वायरमेंट HP शिमला 9। और इसकी जो एडवर्टाइजमेंट आउट हुई थी, ये इसका फॉर्म भरा गया था 19/11/2020 को गाइस। और ये जो रिज़ल्ट आया है, स्क्रीनिंग टेस्ट का रिज़ल्ट आया है। और बताना चाहूँगा इसमें जो टोटल कैंडिडेट्स एडमिटेड हुए थे वो 6317 कैंडिडेट्स जो थे उनको इसमें फॉर्म भरा गया था। और जिनको एडमिट कार्ड इशू हुआ था 5148 कैंडिडेट्स को एडमिट कार्ड इशू हुआ था। और इसका जो रिटन टेस्ट कंडक्ट किया गया था 28/3/2021 को, जिसमें कि 2388 लोगों ने क्या किया था, अपीयर हुए थे। और 2760 कैंडिडेट्स जो थे एब्सेंट रह गए थे। आउट ऑफ 2388 कैंडिडेट्स में से इन्होंने 10 कैंडिडेट सेलेक्ट किए, क्योंकि इन्होंने कैंडिडेट लेने थे टाइपिंग टेस्ट के लिए 1:10 के रेशो में। तो इन्होंने यहाँ 10 कैंडिडेट सेलेक्ट किए और 10 कैंडिडेट्स का रोल नंबर आपको यहाँ पे दिख रहा है गाइस स्क्रीन पे। और बताना चाहूँगा इसकी जो टाइपिंग टेस्ट जो कंडक्ट होगा 27 सितंबर 2021 को, 27 सितंबर 2021 को एचपीएसएससी हमीरपुर में कंडक्ट किया जाएगा। और यहाँ पे इन्होंने लिखा था कि रोल नंबर वाइज लिस्ट इनकी ऑफिशियल साइट पे भी अवेलेबल है। अपार्ट फ्रॉम दैट इनका कोई नोटिफिकेशन नहीं है। इनका जो टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट होगा वो 27 सितंबर 2021 को कंडक्ट होगा एचपीएसएससी हमीरपुर में। इसके अलावा अगर आप कोई और इन्फॉर्मेशन चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो गाइस। बाकी इस वीडियो में इतना ही, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस।